एक नन्हा तोता ट्रेन की पटरी के बीच एक नीम का बीज गिरा देता है। वह रोज वहां पानी लाकर डालता है और धीरे धीरे वह बीज पौधा बन जाता है। समय के साथ पेड़ हरा भरा हो जाता है और उस पर हरी पत्तियां लहराने लगती है। एक दिन अचानक उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है। तोता जोर जोर से चिल्लाकर ट्रेन रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और उसे गिरा देती है। अगले दिन उसी जगह से एक नया छोटा पौधा निकल आता है, मगर तोता उदास होकर रोने लगता है, क्योंकि